हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल प्रदिति ट्यूटोरियल। सो एक अनबॉक्सिंग वीडियो है जिसमें मैं आपको एक सूट दिखा रही हूँ। आजकल ये सूट बहुत चले हुए हैं जिनमें बहुत सारे कलर्स होते हैं। सो ये मीशो से मैंने ख़रीदा है, 500 रेज में आपको मिल जाता है। और इसमें कुछ इस तरीके से लुक है इसका, काफ़ी खिलते कलर हैं और देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। और ये आपका फ्रंट साइड है जिस कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये बॉटम का कपड़ा है, जो बॉटम का कपड़ा 3 मीटर्स में आपको मिल जाता है। और इसकी जो क्वालिटी है बॉटम कपड़े की वो भी काफ़ी अच्छी है। और दुपट्टा भी आपको बहुत सही मिल जाएगा 2.25 मीटर में। ये आप किसी पे भी पेयर कर सकते हैं। अगर आपके पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच।